दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये टेरो कंपनी का मोटर है टेक्समो, और ये 2900 आरपीएम का मोटर है। दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूँ। और ये है 0.5 HP यानी आधा HP है, 0.37 किलोवाट है। और आप देख सकते हो 0.5 यानी कि आधा HP का है ये। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है तो मैं आपको एक बार चला कर दिखा देता हूँ कि ये किस तरह का आवाज़ करता है। तो चलाते हैं एक बार। वायर लगा लिया है हमने। इस तरह का आवाज़ आ रहा है दोस्तों। तो हम इसे खोल कर देखेंगे कि बेरिंग में आवाज़ है या फिर कई बार हेड के अंदर भी टच होकर चलता है, इस कारण भी आवाज़ आती है। तो चलो हमको खोलना पड़ेगा, यहाँ से हम खोलना पड़ेगा। पहले यहाँ से हमको खोल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ से खोलने के बाद मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर पैकिंग लगती है। तो हम जैसे ही इसको ओपन करेंगे फिर पैकिंग हमको देखनी होती है। तो इस तरह से इसको ओपन करना होता है। तो इस तरह से इसका आप देख सकते हो। तो दोस्तों अब इसे चलाकर देखते हैं एक बार। तो वायर हमने लगा लिए हैं, चलाते हैं। इसी तरह से आवाज़ कर रही है, तो इसे हम खोलना पड़ेगा। तो चलो इसे खोलते हैं क्योंकि इसमें बेरिंग में ही आवाज़ है। तो दोस्तों इसको हमको पूरा खोलना पड़ेगा। तो यहाँ से हमको ये भी निकालनी पड़ेगी। तो दोस्तों हमको यहाँ से भी खोलना पड़ेगा इसको। तो दोस्तों ये 6203 नंबर का बेरिंग है और आगे भी 3 ही है। तो चलो इसे खोलते हैं। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि इसको खोलना पड़ेगा बोल्ट को पहले, फिर एम्पीयर निकलेगा। तो दोस्तों एम्पीयर को हम जाम करके रोटर को घुमाएंगे, तब ये चूड़ी है इससे खुल जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें 12 mm सील ही लगा हुआ है। तो चलो पहले सील को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों इसमें लॉक नहीं होता है, आपको पता है। तो इसको निकाल लेते हैं और हल्की चोट देकर निकाल लेना है। तो ये रोटर बाहर आ गया है। तो दोस्तों इसका जो आगे का बेरिंग है ये जाम हो चुका है, इस कारण आवाज़ कर रहा था। तो चलो इसे हम चेंज करते हैं। दोस्तों हम इसे खोल लेते हैं क्योंकि हमको बेरिंग को निकालना है। तो दोस्तों ये खुल चुका है और अब हम इसे बेरिंग। तो दोस्तों ये कट लगा हुआ कबानी होती है जो बाइक गाड़ी के अंदर लगती है नीचे की ओर। तो इसमें मैंने कट लगा रखा है, तो मैं इसमें यहाँ से डाल देता हूँ और इसे इस तरह से रख देता हूँ। और अब मैं इसकी दाब देने वाला हूँ ताकि ये आसानी से निकल जाए। दोस्तों ये निकल चुका है। तो हमने 6203 नंबर का ये बेरिंग ले लिया है और हम इसे लगाते हैं। तो हम लगा लेते हैं। तो दोस्तों हमको इस तरह से रखना होता है। आपको मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ इस तरह से। तो इस तरह से रखने के बाद हम इस पर दाब देंगे। तो चलो लगाते हैं बेरिंग। तो ये डल चुका है, तो इसे हम ऊपर ले लेते हैं और ये दूसरा भी बेरिंग डाल देते हैं। तो ये भी डाल लेते हैं। इसको इस तरह पलट कर लगाना होगा। तो इसको हम हटा लेते हैं एक बार, इसको रखते हैं। दोनों बेरिंग डल चुके हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो बेरिंग आसानी से बैठ चुके हैं। तो अब हमको ऑयल सील लगा लेना है। तो ये ऑयल सील लगी हुई है, तो इसको हमको निकालना होगा, फिर नहीं लगेगी। और इस रिबन को भी हटा देना है। तो दोस्तों इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है ताकि हम जो सील लगाए वो आसानी से लग सके। जंग वगैरह जितनी भी है इसे हमको साफ़ कर देना है। दोस्तों हम सील को लगाते हैं इसमें। तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि सील हमको इस तरह से लगा देनी चाहिए कि साइड से हमको इस तरह से दबाना होता है और ये आसानी से लग जाएगी। तो आप देख सकते हो ये लग चुका है। और चलो हम इसे फिटिंग कर देते हैं।
कर लेना है, यहाँ पर कण वगैरह नहीं रहने चाहिए। तो दोस्तों इसे हम फिटिंग करते हैं। तो पहले हम रोटर लगा लेते हैं इसमें। तो दोस्तों रोटर लग चुका है, तो हम मोटर में फिटिंग करेंगे, फिर हम ऊपर का सील लगाएंगे। तो दोस्तों हम इसे चलाकर देखते हैं। बेरिंग हमने चेंज कर दिए हैं, तो देखते हैं आवाज़। तो दोस्तों आप देख सकते हो बिल्कुल साइलेंट हो चुका है और ये बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है। तो दोस्तों अब हम इसमें ऑयल सील लगा देंगे और फिर हम इसे फिटिंग कर देते हैं। तो दोस्तों ऑयल सील को हमको अच्छे से दबा देना है। तो दोस्तों ऑयल सील हमारा लग चुका है। अब हमें इसे फिटिंग करते हैं एम्पिलर लगा कर। तो चलो एम्पिलर लगा देते हैं। दोस्तों जो एम्पिलर का हाफ चूड़ी का हिस्सा है वो अंदर की ओर रहेगा, तो इस तरह से हम लगा देते हैं और टाइट कर देते हैं। रोटर को पकड़ लेते हैं पीछे से। तो दोस्तों हमें फिटिंग हो, एम्पिलर हमारा फिटिंग हो चुका है और अब इसे बोल्ट लगा। तो दोस्तों इसे भी हम अच्छे से टाइट कर देते हैं ताकि एम्पिलर खुले ना। तो दोस्तों हम इसे ग्रीस लगाकर फिटिंग करेंगे ताकि पानी लीक ना हो। तो दोस्तों इसे भी हमें अच्छे से साफ करके लगा देना। तो चलो इसे लगाते हैं। चलो बोल्ट टाइट कर देते हैं। दोस्तों हम इसे पानी डालकर चेक करते हैं मोटर को, पानी खींच रहा भी नहीं। दोस्तों मैंने पानी डाल दिया है, अब हम इसे चलाकर देखते हैं। तो ऑन कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए ये पानी को खींच रहा है, या हम इस तरह से चेक कर सकते हैं कि पानी को खींचेगा या नहीं खींचेगा। तो यहाँ पर हाथ को खींचेगा। तो दोस्तों आप आवाज़ को देख सकते हो बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है। तो दोस्तों आपको ये आवाज़ सुनाई दे रही है, एम्पिलर टच होकर चल रहा है। तो थोड़ी सी हमको मिट्टी डाल देनी है, तो हम थोड़ी सी मिट्टी इसमें और डाल देते हैं। तो दोस्तों हमने मिट्टी ले ली है। मिट्टी से क्या होगा दोस्तों, जो जहाँ से एम्पिलर टच होकर चल रहा है वो साफ़ हो जाएगा और जो साइलेंट आवाज़ है वो हो जाएगी। तो आप देख सकते हो धीरे धीरे साइलेंट होने वाली है आवाज़। तो जहाँ से एम्पिलर टच होकर चलता है इसी तरह से साफ़ हो जाएगा। तो देख लीजिए आप बिल्कुल साइलेंट आवाज़ हो चुकी है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन ऐसे ही आपको हमेशा मिलती रही। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।